जय हिंद दोस्तों। कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है, हाई कोर्ट एलडीसी का पेपर हुआ था 12 मार्च और 19 मार्च को। तो उस चीज़ को अभी 10-15 दिन गुजर गए हैं और मैं देख रहा हूँ काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अभी तक कंफ्यूज हैं कि उन्हें टाइपिंग स्टार्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। क्योंकि कुछ लोग उन्हें डरा रहे हैं कि कट ऑफ बहुत हाई जाएगी, बहुत हाई जाएगी। कुछ लोग बोल रहे हैं 220, 225, 230। तो स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में हैं। उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि वो टाइपिंग स्टार्ट करें, उनके मार्क्स अच्छे हैं या ख़राब हैं। तो आज हम उसी के बारे में एक छोटी सी चर्चा करने वाले हैं कि आपके कितने मार्क्स हों कि आपको टाइपिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ फैक्ट्स हैं जिनके बारे में हम चर्चा करेंगे। हमारा 2022 में भी पेपर हुआ था, उससे भी हम एक तुलनात्मक अध्ययन करेंगे, पता चले कि हम सेफ जोन में हैं या नहीं है। तो जैसा आपको पता है 2022 में ये पेपर हुआ था, तो इस पेपर में अटेंडेंस थी टोटल 2 लाख स्टूडेंट्स की। ठीक है, और जो सीट्स थी हमारी वो थी लगभग 1900। ठीक है, 1900 से थोड़ी बहुत कम ज़्यादा थी। तो इसमें हुआ क्या था कि हाई कोर्ट ने पेपर रद्द क्यों किया, इसके बारे में समझना बहुत ज़रूरी है। तो वैसे हम सब जानते हैं कि वो पेपर बहुत बड़े स्तर पर लीक हुआ था, और दूसरी चीज़ उसमें आरक्षण संबंधी कुछ त्रुटियां हो गई थी, जैसे जनरल से ज़्यादा ओबीसी ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ चली गई थी। तो उस वजह से उस पेपर को रद्द किया गया। हाई कोर्ट ने हालांकि लीक नहीं माना और आरक्षण संबंधी कारण देते हुए उस पेपर को रद्द कर दिया। फिर 2023 में जब ये पेपर होता है तब इसमें सीट्स बढ़ाकर 2700 प्लस कुछ कर दी जाती हैं। बट एट द सेम टाइम फॉर्म भी ज़्यादा बढ़ गए हैं, और अभी इस बार जो पेपर दिया है करीब 10 लाख लोगों ने फॉर्म भरा था और 65 to 70% अटेंडेंस बताई गई है। तो 6 से 7 लाख के बीच में लोगों ने ये पेपर दिया है। ठीक है, अगर हम पेपर के लेवल का एनालिसिस करें तो जो 2022 में जो पेपर लगा था वो बहुत ही ज़्यादा इजी लेवल का पेपर था। उसमें सारे सब्जेक्ट्स इजी थे, प्लस वो एक ही शिफ्ट में पेपर लगा था, तो उसमें नॉर्मलाइजेशन का कोई लफड़ा नहीं था। इस बार 2 शिफ्ट में पेपर लगा है तो जाहिर सी बात है नॉर्मलाइजेशन भी होगा। तो 2022 में जब ये पेपर हुआ था तब आप सब लोगों को पता होगा जनरल की कट ऑफ थी 194, 195। ठीक है, वहीं ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की कट ऑफ चली गई थी 220 के पार। तो अब अभ्यर्थी आधे से ज़्यादा इस टेंशन में है कि पुराना वाला फॉर्मूला लागू होगा या नया वाला फॉर्मूला लागू होगा। खैर जो भी हो वो हाई कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि कितने मार्क्स होने चाहिए कि आपको टाइपिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए। ठीक है, और कितने, अगर इतने से कम मार्क्स हैं तो भी आप टाइपिंग करिएगा, घबराइए नहीं, क्योंकि आगे पंचायती राज एलडीसी का पेपर आने वाला है और टाइपिंग पंचायती राज एलडीसी में भी आपकी काम आने वाली है। राइट, तो इसमें 2 फैक्टर हैं, हम दोनों फैक्टर्स को मान के चलें। अगर पहला सिनेरियो हम लेते हैं कि 2022 के जैसे ही दोबारा से रिजर्वेशन सिस्टम लागू होता है और जनरल से ज़्यादा ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की कट ऑफ चली जाती है, तो उस केस में क्या होगा, जनरल की आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो आपकी एक बार फिर 190 और 200 के बीच में वेरी करेगी। ठीक है, पेपर हालांकि पहले से टफ था, बट आप इस फैक्टर को नेगलेक्ट कतई नहीं करें कि स्टूडेंट्स भी पहले से ज़्यादा प्रिपेयर्ड थे, स्टूडेंट्स भी संख्या में पहले से ज़्यादा थे। राइट, तो जनरल की कट ऑफ 190 से 200 के बीच में आपकी रहेगी। ठीक है, अगर वहीं मैं बात करूँ ओबीसी की, तो ओबीसी की कट ऑफ पहले से थोड़ी कम रहेगी। ठीक है, पहले 220 के भी पार चली गई थी, इस बार ओबीसी की कट ऑफ 210 से 220 के बीच में रहेगी। इसके बाद अगर मैं बात करूँ ईडब्ल्यूएस की, तो आप पिछली कुछ भर्तियों का अंदाज़ा अगर लगा लीजिए तो ईडब्ल्यूएस में और ओबीसी में जो आपका फ़र्क रहता है वो 5 से 10 नंबर का फ़र्क मैक्सिमम टू मैक्सिमम मिलता है। तो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ अगर मैं बात करूँ तो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ आपकी 206 से लेके 216 के बीच में रहेगी, जहाँ मुझे इसका अगर मैं अपना अंदाज़ा बताऊँ तो 210 के आसपास जाके रुक जाएगी। अगर वहीं मैं बात करूँ एमबीसी की कट ऑफ की, तो एमबीसी की कट ऑफ आपको देखने के मिल सकती है 200 से लेके 210 के बीच में। ठीक है, ये 206, 204 के आसपास रहेगी। वैसे 200 से लेके 210 के बीच में एमबीसी की कट ऑफ आपको देखने मिलेगी। और वहीं अगर मैं बात करूँ एससी की, तो एससी की कट ऑफ आपकी 190 से 200 के बीच में, और एसटी की कट ऑफ आपकी 185, 186 से लेके 195 तक आपको देखने को मिल सकती है। अब ये मैंने आपको सारी मेल की कट ऑफ बताई है। अगर आप फीमेल की कट ऑफ का अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो इन सारी कट ऑफ में आप 6 से 8 नंबर कम करते चले जाइए, 10 नंबर तक भी आप ले सकते हैं मार्जिन। ठीक है, जैसे
जनरल की कट ऑफ आपकी 180 से 190 के बीच में फीमेल की रह जाएगी, ठीक है। और ऐसे ही सारी कट ऑफ्स में आप जो भी मैंने बताई है उसमें 10 नंबर तक आप कम कर लीजिए फीमेल की कट ऑफ के लिए। अब मैं आपसे दूसरा केस सिनेरियो डिस्कस करना चाहता हूँ, जहाँ पे कि आरक्षण का जो त्रुटियाँ, कुछ बार विसंगतियाँ रह गई थी, उसको इस बार हाई कोर्ट ठीक करके कट ऑफ को जारी करता है, जैसे कि हमारे आरएएस में भी होता है। तो इस केस में अगर मैं बात करूँ तो जनरल की कट ऑफ आपकी वेरी करेगी 210 से 220 के बीच में, ठीक है। वहीं ओबीसी की कट ऑफ की अगर मैं बात करूँ तो ओबीसी की कट ऑफ आपकी वेरी करेगी 206 से लेके 216 के बीच में। और अगर वहीं ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ की मैं बात करूँ तो वो आपकी आ जाएगी 196 से लेके 206 के बीच में। और ऐसे एससी पे थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ सकता है, एमबीसी और एसटी पे इस आरक्षण सिस्टम का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, 1 या 2 नंबर का उनके मैक्सिमम से मैक्सिमम डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अगर मैं बात करूँ 200 प्लस जो भी है, चाहे वो ओबीसी के हैं, चाहे वो जनरल के हैं, चाहे एसटी, एससी, एमबीसी कोई भी है, उन्हें तुरंत प्रभाव से टाइपिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि कट ऑफ इतनी मैंने अनुमान लगाया है, इससे कम भी जा सकती है, ज़्यादा इससे नहीं जाएगी, किसी भी हालत में नहीं जाएगी, ठीक है। तो जिनके भी 200 से ऊपर मार्क्स हैं वो सब के सब अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर दें, रूटीन में टाइपिंग करें, ठीक है। और कुछ चीज़ें और हैं जिन चीज़ों को यहाँ डिस्कस करना ज़रूरी है कि अगर मान लीजिए आपका टाइपिंग के लिए नंबर आ जाता है, आप क्वालिफाई कर जाते हैं, तो लोगों को ये टेंशन रहती है कि अगर हमारा टाइपिंग के लिए नंबर आ भी गया तो हम फाइनल सेलेक्ट होंगे या नहीं होंगे। तो दोस्तों, टाइपिंग 100 नंबर की है, अपने आप में बहुत इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और दूसरी चीज़ आपको ये नहीं भूलनी चाहिए कि इस वैकेंसी में कितने टाइपिंग के लिए आपके 13,000 बच्चे सेलेक्ट होंगे, राइट, 5 गुना बच्चे। तो उन 13,000 बच्चों में से 4 से 5,000 बच्चे वो होंगे जो या तो वीडियो एग्ज़ाम क्लियर कर चुके हैं, ठीक है, उनकी पोस्टिंग हो चुकी है, या फिर कंप्यूटर अनुदेशक की एग्ज़ाम उन्होंने क्लियर कर ली है और आपको पता है कंप्यूटर अनुदेशक को भी अभी ज्वाइनिंग मिल गई है, या फिर फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड के बच्चे हैं, ठीक है। तो अब जो ये लोग पास हो रहे हैं, जैसे कोई बंदा अगर वीडियो में पास हुआ है तो ऐसा तो नहीं है कि उसके 190 नंबर होंगे या 200 नंबर होंगे, उसके हाई कोर्ट एलडीसी में भी 230, 240, 250 नंबर आराम से होंगे, ठीक है। तो वो बच्चे टाइपिंग नहीं करेंगे, और उसका सीधा सा रीज़न क्या है, उसका सीधा सा रीज़न ये है, थर्ड ग्रेड का जो पोस्ट है उसका पे ग्रेड कितना है, 3600 पे ग्रेड है उसका। वीडियो का पे ग्रेड कितना है, 2400 पे ग्रेड है। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का पे ग्रेड कितना है, 2800 पे ग्रेड है। जबकि हाई कोर्ट एलडीसी का पे ग्रेड कितना है, 1800 का पे ग्रेड है। तो कोई भी अपने लोअर पे ग्रेड में नहीं आना चाहता है। तो आपका सीधा सीधा 4-5 हज़ार बच्चे वो कम होंगे, तो 13,000 में से 7-8 हज़ार बच्चे आपके टाइपिंग करते हुए नजर आएंगे, ठीक है। अब उनमें काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे जो टाइपिंग की प्रैक्टिस तो कर रहे होंगे लेकिन उनसे टाइपिंग होगी नहीं। तो मेरा अनुमान ये कहता है कि 3 से 4 हज़ार बच्चों का कंपटीशन है पास। तो जो भी सीरियस कैंडिडेट है जिसकी टाइपिंग अच्छी है, अगर उसके 200 प्लस नंबर हैं और वो टाइपिंग के लिए क्वालिफाई होता है, तो उसके 99% चांस हैं कि वो फाइनल मेरिट में सेलेक्ट होगा, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिए कि टाइपिंग आप स्टार्ट कर दें, टाइपिंग स्पीड अच्छी रखें, एफिशिएंसी अच्छी रखें, और उन 100 में से 80-90 मार्क्स स्कोर करने का कोशिश करें, ठीक है। बाकी जिनके नंबर थोड़े अच्छे हैं वो लोग भी अपनी टाइपिंग कंटिन्यू करें, ठीक है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोगों का फाइनल सिलेक्शन होगा हाई कोर्ट एलडीसी में, ठीक है। यूट्यूब पर अफवाहों का बाज़ार गर्म है, उस तरफ ध्यान ना दें, अपनी टाइपिंग कंटिन्यू रखें। 10 जगह जाके वीडियोस देखेंगे तो उससे यही होगा कि आप डिमोटिवेट होंगे। काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो आपको बोलेंगे कि नहीं, इतने कम नंबर हैं, इस पर नहीं होगा, वो नहीं होगा। एक सीधी सी बात आप देखिए, हिंदी, इंग्लिश और जीके 3 सब्जेक्ट थे। किसी का जीके बहुत अच्छा हो सकता है, किसी का हिंदी बहुत अच्छा हो सकता है, तो किसी का इंग्लिश बहुत अच्छा हो सकता है। जीके लगभग सबका एक जैसा होता है, सबने उसमें 40 से 45, 35 से 40 के आसपास स्कोर किया होगा। पर इंग्लिश राजस्थान का ऐसा सब्जेक्ट है जो 90% बच्चों का पेपर बिगाड़ता है, ठीक है। तो आप डरिए मत, सब आपकी ही रेंज में है। बाकी आप सबको बेस्ट ऑफ लक, टाइपिंग कंटिन्यू कीजिए। धन्यवाद। अगर आपको बात अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू।